अगर आपके पास ओनर का कोई सा भी फ़ोन है जिसमें एंड्रॉयड 12 हो या 13 या फिर कोई और है, तो उसमें जब भी आप कोई फ़ोटो क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह से साउंड आता है। तो इसको साउंड को आप कैसे बंद कर सकते हो? इसको बंद करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सेटिंग का आइकन, इस पर आपको टैप कर देना है। नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाता है म्यूट, इस पर आपको टैप कर लेना है। यहाँ से आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे तो बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।